दोस्तों मैं प्रकाश कुमार सैनी। मैं आज आपको समझा रहा हूँ सोलर वाटर हीटर। ये सूर्य से आने वाली किरणों के द्वारा किस तरीके से सोलर वाटर हीटर काम करता है। दोस्तों सूर्य से प्राप्त होने वाली ऊर्जा को सौर ऊर्जा कहते हैं। सूर्य से मिलने वाली या सूर्य से आने वाली किरणें रहती ना, वो सौर ऊर्जा का मुख्य स्रोत होती है। ये ऊर्जा कभी ना समाप्त होने वाली ऊर्जा है और भविष्य में इस ऊर्जा के ऊपर बहुत सारे रिसर्च चल रहे हैं और आने वाले समय में भी इसी एनर्जी के द्वारा ही हम पूरा काम कर सकते हैं। और ये क्या है, ये ऊर्जा कभी ना समाप्त होने वाली ऊर्जा होती है। दोस्तों इस ऊर्जा का बहुत जगह उपयोग किया जाता है, लाइट बनाने में, पानी को गर्म करने के लिए, डिस्टिल वाटर बनाने में, खाना बनाने में। आजकल सोलर ऊर्जा के द्वारा बहुत सारी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में गाड़ी बन रही है सोलर एनर्जी के द्वारा गाड़ी का। तो आज आपको मैं बता रहा हूँ दोस्तों सोलर वाटर हीटर किस तरीके से काम करता है। इसको समझने से पहले इसके अंदर कौन कौन से इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं उसके बारे में आपको जानकारी देता हूँ। तो दोस्तों ये सोलर वाटर हीटर क्या होता है। तो जो सोलर वाटर हीटर होता है ये एक ऐसा उपकरण होता है जिसमें सौर ऊर्जा का उपयोग सीधे पानी को गर्म करने के लिए किया जाता है। इस गर्म पानी का उपयोग हम कपड़ा धोने, नहाने, बर्तन साफ करने यानी बहुत जगह इसका यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके अंदर कौन कौन से पार्ट्स होते हैं उसके बारे में आपको जानकारी देता हूँ। तो सबसे पहले ये दोस्तों ये एक टैंक होता है, ये स्टेनलेस स्टील का बना होता है। ठीक है, इसके अंदर दो टैंक होते हैं, एक इनर टैंक होता है, एक आउटर टैंक होता है। तो मैं आपको इनर टैंक और आउटर टैंक में आपको बताता हूँ। ये हमारे पास एक और मॉडल है, ये बच्चे बनाते हैं। ये इनर टैंक होता है दोस्तों, ये स्टेनलेस स्टील का बना होता है। इसके बाद में ये एक आउटर टैंक होता है, ये अंदर की साइड पे एक और टैंक होता है, वो आउटर टैंक होता है। ठीक है, इसके ऊपर ये पूरा इंसुलेशन कर दिया जाता है। तो इसके बारे में आपको ट्यूब के वजह से बताता हूँ। ये बाहर का एक आउटर टैंक होता है और ये इसके बाद एक अंदर इनर टैंक होता है। ठीक है ना, तो ये तो टैंक हो गया। अब इसके बाद ये ट्यूब्स रहती है वो किस तरीके से काम करती है। ये ट्यूब्स होती है दोस्तों, ये ट्यूब क्या रहती है, एवोक्यूलेटेड ट्यूब रहती है। ये अंदर से काली पुती हुई रहती है। देखो ये पूरी काली पुती हुई रहती है। ये क्या करती है, सूर्य की जो एनर्जी आती है, सूर्य की जो एनर्जी आती है ना, उस एनर्जी को ये क्या करती है, एब्जॉर्ब करती है, अवशोषित करती है। और क्या होता है, धीरे धीरे पानी जो टैंक से होता है वो पानी इस ट्यूब के अंदर आता है। ट्यूब के अंदर आने के बाद क्या रहता है, ये गर्म पानी धीरे धीरे हल्का हो जाता है, हल्का पानी फिर धीरे धीरे ऊपर चला जाता है और टैंक के अंदर इकट्ठा हो जाता है। ये ट्यूब्स रहती है, ये ब्लैक कलर से पुती रहती है। इसकी डिज़ाइन में आपको एक ट्यूब रखी है उसके बारे में समझाता हूँ। तो दोस्तों हमारे पास बहुत सारी ट्यूब्स रखी है, ये वाले ये इस तरीके से होती है। देखो ये ट्यूब्स रहती है पूरे ब्लैक कलर से अंदर पुती रहती है, बहुत सारी मोटी होती है। इसमें पानी इधर से एंट्री करता है और इधर की साइड से, ये पीछे की साइड से इसका ये शेप इस तरीके से रहता है। दोस्तों इसके ऊपर एक ट्यूब रिंग लगी रहती है, एक ऊपर की साइड ट्यूब रिंग रहती है, एक नीचे की साइड ये ट्यूब रिंग लगी रहती है। ये ट्यूब रिंग इस तरीके से होती है, ये दो ट्यूब रिंग रहती है, एक ट्यूब रिंग लगी रहती है। ठीक है ना, एक रहती है एंड ब्रैकेट रहता है और एक रहता है एंड ब्रैकेट। ये तो ब्रैकेट के ऊपर ये ट्यूब फिट होती है। क्या रहता है इसमें, यदि प्लास्टिक की बनी होती है ये ट्यूब आसान पे सपोर्ट मिल सकते हैं और ये क्रैक भी ना हो, टूटे भी ना। तो ये ट्यूब्स हो गई। ठीक है, इसके बाद जो पानी आता है वो किस तरीके से इसके अंदर एंट्री करता है। जो सिलेंडर है, टैंक है, टैंक के अंदर पानी क्या रहता है, ये टंकी रहती है। टंकी आपको देख रहे हो, टंकी से पानी आया धीरे धीरे धीरे, ये एक पाइप के द्वारा आता है। ये पाइप के द्वारा पानी आया और पानी कहाँ, टैंक के अंदर आ गया। टैंक के अंदर आने के बाद पानी धीरे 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 इन ट्यूब के अंदर आता है। ये ट्यूब से ना, ट्यूब्स के अंदर आता है। अंदर आने के बाद सूर्य की किरणें रहती है ना, वो ट्यूब्स के अंदर पानी को गर्म करती है। पानी गर्म होता है, गर्म होने के बाद पानी नेचुरल सर्कुलेशन रहता है, जैसे गर्म पानी होता है वो हल्का हो जाता है और धीरे धीरे वो ऊपर की तरफ जाने लग जाता है। और ठंडा पानी इसके फोर्स से वो ऊपर चला जाता है, यानी ठंडे पानी के फोर्स की वजह से गर्म पानी हल्का होकर टैंक के ऊपर आ जाता है। ये टैंक के ऊपर भी पानी आ जाता है। उस पानी का फिर हम क्या करते हैं, एक हमने पाइप लाइन बिछा रखी है, ये पानी को हम निकाल सकते हैं, कितना गर्म पानी। और इस पानी का उपयोग बर्तन धोने के लिए, नहाने के लिए, कपड़े धोने के लिए बहुत सारी जगह यूज कर सकते हैं। यहाँ पर भी इसका यूज करना होता है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मैं प्रकाश कुमार सैनी, जेपी यूनिवर्सिटी, गुना, मध्य प्रदेश। थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मैं और अच्छे अच्छे वीडियो बनाता रहूँगा। थैंक यू।